एक छोटे से गांव में रहती थी एक लड़की जिसका नाम आंचल था। उसके माता पिता का निधन बचपन में ही हो गया था। उसके बाद से वो अपने चाचा के घर रह रही थी। चाचा और चाची के कोई बच्चा नहीं था, इसलिए आंचल को अपने बच्चे की तरह ही पालते थे। लेकिन जैसे जैसे आंचल बड़ी होती गई, उसके चाचा और चाची का व्यवहार भी बदलता गया। वे आंचल को अपने घर का एक बोझ समझने लगे। आंचल पढ़ने में बहुत होशियार थी। वो आईएएस अधिकारी बनना चाहती थी, लेकिन उसके चाचा और चाची को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी। वे चाहते थे कि आंचल जल्दी से शादी कर ले और उनके घर का बोझ कम हो जाए। आंचल ने कई बार अपनी इच्छा व्यक्त की, लेकिन हर बार उसके चाचा और चाची ने उसे समझाते हुए कहा कि ये लड़कियों के लिए नहीं है। एक दिन आंचल के चाचा ने उसे एक लड़के से शादी करने का प्रस्ताव रखा और आंचल के चाचा को लगा कि ये उनके लिए बहुत अच्छा मौका है। आंचल ने इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया। उसके चाचा और चाची बहुत नाराज हुए। उन्होंने आंचल को घर से निकाल दिया और कहा कि अब वो कभी भी वापस नहीं आ सकती। आंचल के पास अब रहने के लिए कोई जगह नहीं था। वो अपने दोस्तों के घर कुछ दिनों के लिए रुकी, लेकिन उसे पता था कि यह कोई स्थायी समाधान नहीं है। आंचल ने अपने दोस्तों की मदद से एक छोटा सा किराए का कमरा ढूंढ लिया। वो दिन में काम करती थी और रात में पढ़ाई करती थी। वो अपने सपनों को पूरा करने के लिए किसी भी तरह के संघर्ष से पीछे नहीं हटने वाली थी। आंचल ने कई बार आईएएस परीक्षा दी, लेकिन हर बार असफल रही। लेकिन वो हार नहीं मानी। वो अपनी गलतियों से सीखती थी और हर बार अधिक मेहनत करती थी। आखिरकार वो आईएएस परीक्षा में पास हो गई। जब आंचल ने अपने चाचा और चाची को इस खबर के बारे में बताया तो वे बहुत आश्चर्यचकित हुए। उन्होंने आंचल से माफ़ी मांगी और कहा कि वे अब से उसे हमेशा समर्थन देंगे। आंचल ने आईएएस अधिकारी बनकर न केवल अपने सपनों को पूरा किया, बल्कि अपने गांव के लोगों के लिए भी बहुत कुछ किया। वो अपने गांव में शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार लाने के लिए काम करती रही। आंचल की कहानी वहां के लोगों के लिए एक प्रेरणा बन गई। आंचल अपनी जिंदगी नए सिरे से एक नए शहर में शुरू करना चाहती थी। उसकी नौकरी एक नए शहर में लग गई। एक तरफ जहां उसे अपने सपनों को पूरा करने की खुशी थी, वहीं दूसरी तरफ उसे कई नई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा था। नए वातावरण में ढलना, नई जिम्मेदारियों का बोझ उठाना और सबसे महत्वपूर्ण, अपने करियर में आगे बढ़ना। इसी दौरान आंचल की मुलाकात एक ऐसे व्यक्ति से हुई जिसने उसकी जिंदगी को एक नया मोड़ दिया। उस व्यक्ति का नाम विक्रम था। विक्रम एक कुशल और अनुभवी अधिकारी था, लेकिन आंचल के प्रति उसका व्यवहार काफ़ी अजीब था। वो हमेशा आंचल को नीचा दिखाने की कोशिश करता था, उसके काम में बाधा डालता था और उसे बदनाम करने की साजिशें रचता था। विक्रम की आंचल से दुश्मनी का कारण यह था कि वो आंचल की प्रतिभा और मेहनत से जलता था। उसे बर्दाश्त नहीं था कि एक नई अधिकारी इतनी जल्दी इतनी सफलता हासिल कर ले। विक्रम चाहता था कि आंचल को उसके सामने झुकना पड़े, लेकिन धीरे धीरे विक्रम की नज़र में आंचल के लिए कुछ और भावनाएं उभरने लगी। वो आंचल की बुद्धि, मेहनत और दृढ़ता से प्रभावित होने लगा। वो आंचल की लगन और उसके काम के प्रति समर्पण को देखकर चकित रह गया था। विक्रम को ये बात समझ नहीं आ रही थी कि वो एक तरफ जो आंचल से जलता था और दूसरी तरफ वो उससे आकर्षित भी क्यों हो रहा था। आंचल को विक्रम की भावनाओं का कुछ भी पता नहीं था। वो सिर्फ अपने काम पर ध्यान देना चाहती थी। लेकिन विक्रम ने आंचल के प्रति अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का फैसला किया। उसने आंचल को एक पत्र लिखा जिसमें उसने अपनी भावनाओं को बयान किया। आंचल को विक्रम के पत्र को पढ़कर बहुत आश्चर्य हुआ। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि विक्रम उसके प्रति ऐसी भावनाएं रखता है। आंचल ने विक्रम को समझाया कि वो विक्रम को सिर्फ एक सहकर्मी के रूप में ही देखती है। विक्रम को आंचल का जवाब सुनकर बहुत दुख हुआ, लेकिन उसने आंचल के फैसले को स्वीकार कर लिया। उसने आंचल से दोस्ती करने की कोशिश की, लेकिन आंचल ने उसे मना कर दिया। आंचल ने अपनी जिंदगी पर ध्यान केंद्रित करने का फैसला किया। विक्रम ने आंचल के प्रति अपनी भावनाओं को छुपाने का फैसला किया। वो आंचल की सफलता को देखकर जलता था और वो चाहता था कि आंचल को असफलता का सामना करना पड़े। विक्रम ने आंचल के काम में कई तरह की बाधाएं खड़ी की। उसने आंचल के खिलाफ शिकायतें दर्ज कराई और उसे बदनाम करने की कोशिश की, लेकिन आंचल ने विक्रम की साजिशों का मुकाबला किया। उसने अपने काम पर ध्यान केंद्रित किया और विक्रम की साजिशों को नाकाम कर दिया। आंचल की सफलता ने विक्रम को और अधिक जलन महसूस कराई। एक दिन विक्रम ने आंचल को एक खतरनाक स्थिति में फंसाने की कोशिश की। उसने आंचल को एक ऐसे मामले में फंसाने की योजना बनाई जिसमें आंचल को जेल जाना पड़ सकता था। विक्रम ने यह सब कुछ आंचल से बदला लेने के लिए किया था, लेकिन आंचल ने विक्रम की साजिश को नाकाम कर दिया। उसने सबूत जुटाए और विक्रम को उसके अपराध के लिए जेल भेज दिया। विक्रम की योजना पूरी तरह से विफल हो गई। विक्रम के जेल जाने के बाद आंचल ने अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने का फैसला किया।
उसने अपने काम में और अधिक मेहनत की और एक सफल आईएएस अधिकारी बन गई। इसी दौरान आंचल की मुलाकात एक नए अधिकारी राहुल से हुई। राहुल एक युवा और जवान और प्रतिभाशाली अधिकारी था। वो आंचल के काम से बहुत प्रभावित था। राहुल आंचल की मेहनत, लगन और समर्पण से बहुत प्रभावित हुआ। धीरे धीरे राहुल और आंचल के बीच दोस्ती हो गई। वे एक दूसरे के साथ काम करते हुए काफी समय बिताते थे। राहुल आंचल को अपनी समस्याएं बताता था और आंचल उसे सलाह देती थी। राहुल को आंचल की बुद्धि और समझदारी बहुत पसंद थी। समय के साथ राहुल की आंचल के प्रति भावनाएं बदलने लगी। वो आंचल से प्यार करने लगा था। राहुल ने आंचल को अपने दिल की बात बताई। आंचल भी राहुल से प्रभावित थी, लेकिन वो अपनी पिछली घटनाओं के कारण थोड़ी हिचकिचा रही थी। राहुल ने आंचल को समझाया कि वो विक्रम जैसा नहीं है। वो आंचल को दिल से चाहता है और वो हमेशा उसके साथ खड़ा रहेगा। आंचल ने राहुल पर विश्वास किया और दोनों ने एक दूसरे से शादी करने का फैसला किया। आंचल और राहुल की शादी एक बहुत ही खूबसूरत समारोह में हुई। दोनों ने एक दूसरे के साथ बहुत खुशी से जीवन बिताया। आंचल ने अपने करियर में नई ऊंचाइयां छुई और राहुल ने हमेशा उसका साथ दिया। आंचल की कहानी एक प्रेरणा बन गई। उसने दिखाया कि अगर कोई सपना देखता है और उसके लिए मेहनत करता है तो वो उसे ज़रूर पूरा कर सकता है। आंचल ने साबित कर दिया कि मुश्किलों के बावजूद जीवन में खुशियाँ मिल सकती है।